अमेज़न के जंगल को दुनिया का सबसे बड़ा वर्षावन माना जाता है, जो अनेक अनोखी और विचित्र प्रजातियों का घर है। यहाँ लगभग 3 लाख वनस्पति प्रजातियाँ और 10 लाख के आसपास जीव जंतु प्रजातियाँ पाई जाती हैं। अमेज़न में मिलने वाले कुछ अनोखे जीवों में हार्पी ईगल, पिंक रिवर डॉल्फिन, जैगुआ, स्लॉथ और पॉइजन डार्ट फ्रॉग शामिल हैं। इस जंगल में पाई जाने वाली मछलियाँ अरापाइमा और पिरारुकू अपने विशाल आकार के लिए प्रसिद्ध हैं। यहाँ के मैकॉ और टूकेन जैसे रंग बिरंगे पक्षी विशेष आकर्षण का केंद्र हैं। साथ ही अमेज़न जंगल में कई ऐसी प्रजातियां हैं जो अभी तक वैज्ञानिक रूप से अवशेषित नहीं हुई हैं, जो इसे और भी रहस्यमय बनाता है।